सीजन में हम सबका फेवरेट गैजेट कौन सा होता है? ना स्मार्टफोन नहीं होता, ना लैपटॉप भी नहीं, गेमिंग कंसोल भी नहीं। गर्मियों की छुट्टियों में जिस गैजेट के ऊपर हमें सबसे ज्यादा प्यार आता है, या अगर वो गैजेट हमारे पास ना हो तो जिसकी कमी हमें सबसे ज्यादा खलती है, वो होता है एसी यानी एयर कंडीशनर। पर ये एक ऐसा गैजेट है जिसके बारे में कभी किसी ने ध्यान नहीं दिया। घर में कैसा भी कोई भी एसी आ जाता है, कोई भी लग जाता है, उसको खरीदने से पहले कभी भी कोई जांच पड़ताल नहीं होती है। ऐसे में हमेशा हम सब लोग कंफ्यूज रहते हैं कि एसी अगर लेना है तो कौन सा एसी अच्छा रहेगा, किस ब्रांड का एसी लेना चाहिए, कैसा एसी लेना चाहिए, कमरे में कौन सा एसी अच्छा रहेगा, कौन सा नहीं। ऐसे ढेरों सवाल होते हैं, पर इन सब के जवाब हमें नहीं मिलते हैं। लेकिन फिकर नॉट, भाई है ना। तो आज हमारी इस खास वीडियो सीरीज कूल ट्रिक्स स्मार्ट टिप्स कूल ट्रिक्स, नाम में क्या वैसे भी रखा हुआ है। हमारी इस खास वीडियो सीरीज में हम आपको बताएंगे कि साल 2019 में अगर आपको एसी लेना है तो कैसा एसी लेना है। तो मेरे घर के लिए कितने टन का एसी ठीक रहेगा? कभी सोचा है कि एसी में ये जो टन वर्ड दिया हुआ होता है, 1 टन 2 टन 1.5 टन, तो टन का मतलब क्या होता है? ये बिल्कुल भी ना समझिएगा कि टन का मतलब वजन है, कि मतलब 1 टन का एसी तो वो 1 टन का होगा, 2 टन का एसी यानी 2 टन भारी होगा। नहीं, यहाँ टन का मतलब होता है कूलिंग टाइम। तो छोटे एग्जाम्पल समझाता हूं कि अगर 2 टन का एसी अगर किसी कमरे को आधे घंटे में एकदम ठंडा ठंडा कूल बना देता है, तो उसी कमरे में अगर आप 1 टन का एसी लगाएंगे तो वो 1 घंटे में उस कमरे को ठंडा करेगा। ऐसे ही आधे टन का एसी लगाएंगे तो और टाइम बढ़ा दीजिए। तो टन का मतलब यहां पर एसी की भाषा में वजन नहीं बल्कि कूलिंग टाइम होता है। लेकिन इसका यह मतलब बिल्कुल नहीं कि किसी भी टन का एसी किसी भी कमरे के लिए चल जाएगा। एसी लेने से पहले जिस कमरे में वो फिट होना है उस कमरे के साइज का ध्यान हमेशा रखिएगा। अगर आपने ज्यादा भारी भरकम एसी मतलब 2 टन का एसी अगर आपने छोटे से रूम के अंदर लगा दिया है तो फालतू में इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन बढ़ेगा और फायदा कुछ होगा नहीं। इसी तरीके से अगर आपने आधे टन का एसी बहुत बड़े कमरे में लगा दिया तो वो एसी किसी काम का रहेगा ही नहीं, वो ठंडा ही नहीं करेगा। तो इसलिए पहले कमरे का साइज देखें और उस कमरे के साइज के हिसाब से ही एसी खरीदें। एसी कितने टन का होना चाहिए ये हमेशा रूम के साइज पर डिपेंड करता है। अगर आप केबिन में या छोटे साइज के किसी कमरे में एसी लगाना चाहते हैं जिसका साइज 80 स्क्वायर फीट से 90 स्क्वायर फीट तक है तो 0.5 टन या 0.75 टन का एसी उस कमरे के लिए ठीक रहेगा। लेकिन अगर आप इससे बड़े रूम में जैसे बेडरूम में एसी लगाना चाहते हैं जिसका साइज 120 स्क्वायर फीट तक का है तो 1 टन का एसी बेहतर रहेगा। ऐसे ही अगर आप मास्टर बेडरूम में या फिर ऐसे किसी कमरे के लिए एसी तलाश रहे हैं जिसका साइज 120 स्क्वायर फुट से 190 स्क्वायर फीट तक है तो ऐसे कमरे के लिए 1.5 टन का एसी परफेक्ट रहेगा। और अगर एसी आपके लिविंग रूम में लगना है जिसका साइज 190 स्क्वायर फीट से ज्यादा है तो 2 टन का एसी लेना ही बेहतर होगा। ये एल्यूमिनियम और कॉपर कॉइल में क्या फर्क होता है? नया एसी खरीदने के लिए आप जब भी बाजार में जाएं, सेल्समैन से सबसे पहला सवाल आप ये पूछिए कि भैया ये जो एसी आप दिखा रहे हैं उसमें एल्यूमिनियम कॉइल है या कॉपर कॉइल है। यहां पर दोनों टेक्नोलॉजी का फर्क है, एल्यूमिनियम कॉइल और कॉपर की कॉइल का। क्योंकि एल्यूमिनियम वाली जो कॉइल वाले जो एसी होते हैं वो थोड़े सस्ते तो लगेंगे आपको, लेकिन कूलिंग थोड़ी देर से में करते हैं, इसी तरीके से इनकी लाइफ भी थोड़ी कम होती है। वहीं कॉपर कॉइल ज़्यादा जल्दी ठंडा करते हैं और महंगे भी होते हैं, और साथ में फ़ायदा ये होता है कि इसकी लाइफ काफ़ी लंबी होती है। मेंटेनेंस का खर्चा कॉपर कॉइल में आपको कम आता है। कॉपर कॉइल एसी एल्यूमिनियम कॉइल एसी के मुकाबले हीट को ज़्यादा अच्छी तरह से ट्रांसफ़र कर पाते हैं, जिससे कॉपर कॉइल वाले एसी की कूलिंग एल्यूमिनियम कॉइल वाले एसी से ज़्यादा बेहतर होती है। रिपेयरिंग के लिहाज से भी कॉपर कॉइल वाले एसी को रिपेयर करना ज़्यादा सस्ता और आसान होता है। एसी में लीकेज होने पर कॉपर कॉइल वाले एसी तो वेल्डिंग करके ठीक हो जाते हैं, मगर एल्यूमिनियम कॉइल वाले एसी में वेल्डिंग करना मुश्किल होता है और सीधे कंडेंसर को ही बदलना पड़ता है जो थोड़ा महंगा पड़ता है। इसीलिए आफ्टर सेल्स के लिहाज से कॉपर कॉइल वाला एसी खरीदना ही फायदेमंद रहता है। कौन सी स्टार रेटिंग वाला एसी लिया जाए?
एसी की स्टार रेटिंग का कूलिंग से कोई लेना देना नहीं होता। इसका लेना देना बिजली की खपत से होता है। जैसे कि अगर आपके पास 3 स्टार रेटिंग वाला कोई एसी है तो वो एसी 5 स्टार रेटिंग वाले किसी भी एसी से थोड़ी ज्यादा बिजली खाएगा। लेकिन जब आप बाजार में एसी खरीदने जाते हैं तो आपको 3 स्टार वाले एसी की कीमत कम मिलती है 5 स्टार वाले के मुकाबले। तो ऐसे में कौन से स्टार वाला एसी खरीदा जाए? देखिए, सिंपल मैथ्स है। अगर आप लंबे वक्त तक एसी इस्तेमाल करते हैं, यानी दिन में करीबन 12-14 घंटे हर वक्त आपके घर में या ऑफिस में एसी ही चलना है, तो आप 5 स्टार रेटिंग वाला एसी खरीदिए, बेहतर रहेगा। अगर आपका मीडियम यूजेस है, यानी कि आप पूरे दिन भर में आपको 6 से 12 घंटे या 6 से 10 घंटे के बीच में अगर आपको एसी इस्तेमाल करना है तो 3 स्टार वाली रेटिंग का एसी अगर आप खरीदेंगे तो बेहतर रहेगा। लेकिन अगर आपको अपने घर में वो भी रात के वक्त 1-8 घंटे या 2-2.5 घंटे अगर आपको एसी का इस्तेमाल करना है, वो भी रात के वक्त, तो फिर किसी भी स्टार वाला एसी ले लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। बस अपना बजट देखकर, कोई भी स्टार रेटिंग पर ध्यान मत दीजिए, अपना बजट देखिए। अगर आपका यूजेस बेहद कम है, रात में सिर्फ 2 से 2.5 घंटा, तो अपनी यूजेस के हिसाब से स्टार रेटिंग आपके काम में आएगी। आफ्टर सेल सर्विस किसकी अच्छी है? आफ्टर सेल सर्विस की अगर बात करें तो सारे ही ब्रांड्स आफ्टर सेल सर्विस देते हैं। गर्मी के मौसम में एसी नया हो या पुराना, रिपेयरिंग नहीं तो मेंटेनेंस की जरूरत तो पड़ती ही पड़ती है। ऐसे में एसी खरीदते वक्त वारंटी गारंटी का पूरा हिसाब किताब ले लें। एक्सटेंडेड वारंटी मिल रही हो तो वो भी थोड़ा पैसा खर्च करके ले लें, क्योंकि एसी आप हर साल नहीं बदलेंगे और लॉन्ग टर्म यूजेस में एक्सटेंडेड वारंटी आपके बड़े काम आएगी। एक बात का ख्याल जरूर रखिए, अगर आप एसी ऑनलाइन खरीद रहे हैं तो ये जरूर पता कर लीजिए कि उस कंपनी के, उस ब्रांड का एसी का आफ्टर सेल सर्विस आपके शहर में, कस्बे में किस तरीके से है। अगर आपके शहर में, आपके घर के आसपास उसके आफ्टर सेल्स या मेंटेनेंस के अच्छे ऑप्शंस मौजूद हैं तो आप ऑनलाइन उस कंपनी का एसी खरीदिए, नहीं तो इग्नोर कीजिए। क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि आपने सस्ते के चक्कर में किसी एक फला ब्रांड का एसी खरीद लिया और बाद में 1-2 साल बाद जब भी उसमें मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ी तब आप परेशान हो रहे हैं, ढूंढते फिर रहे हैं उस ब्रांड के सर्विस सेंटर्स को। तो ये बात ज़रूर कीजिए। थोड़ी सी रेकी करना, कोई भी चीज़ शुरुआत करने से पहले, कोई चीज़ खरीदने से पहले कभी भी बुरा ऑप्शन नहीं होता। तो थोड़ा सा गूगल कर लीजिए उस एसी के ब्रांड के बारे में, उस एसी के सर्विस सेंटर के बारे में कि आपके घर के आसपास कितने हैं, काम में आएगा। ये इन्वर्टर एसी क्या होता है? सबसे पहले तो ये बात दिमाग से निकाल दीजिए कि इन्वर्टर एसी वो एसी होता है जो आपके घर में लगे इन्वर्टर के ऊपर भी काम कर देगा। नहीं भैया, एकदम गलत थ्योरी है। ये जो भी बोल रहा है उसे एक कान के नीचे लगा के दो। नहीं, ऐसे मत करो, उसकी बात बिल्कुल भी मत मानो, क्योंकि इन्वर्टर एसी इन्वर्टर पे काम करने वाली ये एकदम अलग किस्म की टेक्नोलॉजी है। इसको मैं अगर एक आम शब्दों में आपको समझाना चाहूँ तो इन्वर्टर एसी दरअसल वो होता है कि ये टेक्नोलॉजी दरअसल बिजली बचाने के हिसाब से डिज़ाइन की गई है और एसी के कंप्रेसर की लाइफ को लंबे वक्त तक चलाने के लिए डिज़ाइन की गई है। इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पे चलने वाले एसी जो होते हैं वो कम बिजली खाते हैं, साथ में उनके कंप्रेसर की जो लाइफ होती है वो आम एसी के मुकाबले लंबी होती है। फ़र्क क्या होता है दोनों एसी की टेक्नोलॉजी में, मैं आपको समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, एक कोई आम एसी है या कोई भी एसी है, आपने उसके टेम्परेचर को 23 डिग्री सेल्सियस के ऊपर सेट करके छोड़ दिया, तो आम एसी जो होगा वो ऐसे करेगा, कंप्रेसर रूम की कूलिंग शुरू करेगा, कमरे को ठंडा करेगा, 23 डिग्री पे लाएगा और उसके बाद कंप्रेसर बंद हो जाएगा। फिर उसके बाद जब कमरा धीरे धीरे थोड़ा और गर्म होगा तो कंप्रेसर फिर ऑन हो जाएगा और फिर उसे ठंडा उस टेम्परेचर पर मेंटेन करने की कोशिश करेगा 23 डिग्री पर, फिर कंप्रेसर बंद हो जाएगा। तो ये ऑन और ऑफ का सिलसिला हर वक्त चलता रहता है एक आम एसी के अंदर। और जितनी बार एसी ऑन ऑफ होगा आपके बिजली की यूनिट उतनी ही बार ऊपर चढ़ती चली जाएगी। तो आम एसी में बिजली का कंजम्पशन ज़्यादा होता है। वहीं अगर इन्वर्टर एसी कैसे काम करता है कि अगर आपने 23 डिग्री पर अपने कमरे का रूम टेम्परेचर सेट कर दिया तो उसमें ये ऑन ऑफ की प्रोसेस नहीं होगी। कंप्रेसर हर वक्त एक स्मूथ स्पीड पर चलता रहेगा, हर वक्त एक स्मूथली ऑपरेट करता रहेगा कंप्रेसर। बस फैन की जो स्पीड है वो कम ज़्यादा हो सकती है और इस कारण से वो जो ऑन ऑफ का सिलसिला है
कंप्रेसर का वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा और बिजली की जो वो यूनिट जो जंप करती है हर ऑन ऑफ के साथ वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी और कंप्रेसर की लाइफ भी बढ़ेगी आपकी। तो ये इन्वर्टर एसी ऐसा होता है, समझे आप। अब इस सारे प्रोसेस में आपकी बिजली कैसे बचती है, चलिए ये बता देते हैं। मान लीजिए आपका इन्वर्टर एसी स्टार्ट 1500 वॉट्स पर होता है और उसके बाद वो धीरे धीरे कम वॉट्स पर आता जाता है, जिस वजह से कम इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन होती है। अब आप इसे इस तरह भी समझ सकते हैं कि जैसे हम अपनी गाड़ी को सिग्नल पर रोककर वापस स्टार्ट करते हैं तो वो ज्यादा पेट्रोल जलाती है, ठीक वैसे ही अगर कंप्रेशर बार बार बंद होकर चलता है तो वो ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। विंडो एसी या स्प्लिट एसी, ये काफी हद तक आपके बजट पर भी निर्भर करता है कि आप कौन सा एसी लेना चाहते हैं, या अगर आपके घर में कोई खिड़की नहीं है तब तो आपको स्प्लिट एसी ही लगवाना पड़ेगा, और अगर आपके घर में कोई खिड़की है और आप उसमें आपको ऐसा लगता है कि एसी लग सकता है तो आप विंडो एसी भी लगवा सकते हैं। लेकिन दोनों में कुछ फर्क होते हैं। स्प्लिट एसी के मुकाबले विंडो एसी ज्यादा आवाज करता है। कूलिंग के मामले में स्प्लिट एसी ज्यादा तेजी से कूलिंग करता है, लेकिन कीमत के मामले में विंडो एसी ज्यादा सस्ता पड़ता है। स्प्लिट एसी या विंडो एसी के बीच में जब भी कंफ्यूजन है तो सबसे पहला सवाल आप अपने दिमाग में ये पूछिए कि आप जहां रहते हैं वो आपका खुद का घर है या किराए का घर है। अगर किराए का घर है तो विंडो एसी आपके लिए ज्यादा बेहतर ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि विंडो एसी को फिट करना स्प्लिट एसी के मुकाबले कम झंझट वाला काम है, ज्यादा आसानी से विंडो एसी फिट हो जाता है। और इसी तरीके से विंडो एसी मतलब एकदम लोहा लाट टाइप का होता है, इतनी जल्दी इधर से उधर शिफ्ट करने में खराब नहीं होता। और विंडो एसी को फिट करना भी आसान होता है, स्प्लिट एसी के मुकाबले तोड़फोड़ भी कम करनी पड़ती है। तो अगर आप किराए के घर में रहते हैं तो विंडो एसी लीजिए, लेकिन अगर आपका घर खुद का है तो स्प्लिट एसी, या आप एस्थेटिक्स में ज़्यादा यकीन रखते हैं कि घर मेरा जो है ना दिखने में काफ़ी अच्छा दिखे, नीट एंड क्लीन लुक रहे, तो स्प्लिट एसी ज़्यादा बेहतर है विंडो एसी के मुकाबले। क्योंकि स्प्लिट एसी में एक बार एक जगह पर फिट कर दिया तो फिर बाद में इधर उधर ले जाने का झंझट ही खत्म, बाकी सारी चीज़ों की छुट्टी। तो घर किराए का है तो विंडो एसी, और अगर खुद का है तो स्प्लिट एसी। एसी लगाने के बाद भी बिजली कैसे बचाएं? घर में लगने वाले आम कूलर पंखों के मुकाबले एसी ज्यादा तेजी से बिजली खींचता है, ये तो सच है। इसीलिए एसी लगाने से पहले इस बात के लिए तैयार रहें कि आपके बिजली के बिल में थोड़ा बहुत तो इजाफा होगा ही, लेकिन हाँ, कुछ बातों का ख्याल रखकर आप अपने बिजली के कंजम्पशन को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे एसी हमेशा बंद कमरे में ही चलाएं, जिससे कमरा जल्दी ठंडा हो सके। ऐसे ही एसी वाले कमरे को बार बार खोले नहीं, जिससे ठंडक लंबे वक्त तक बरकरार रहेगी। इसके अलावा जिस भी कमरे में एसी लगाएं उसमें भारी और डार्क कलर्स के पर्दों का इस्तेमाल करें। कमरा ठंडा होने के बाद एसी को चाहे तो बंद कर दें। बिजली को बचाना है तो एसी को हमेशा एक सेट टेम्परेचर के ऊपर ही चलाइए, ज़्यादा बेहतर रिजल्ट देगा। जैसे कि एक नॉर्मल टेम्परेचर मानते हैं लोग कि 24 डिग्री से लेकर 27 डिग्री के बीच में आप कोई भी एक टेम्परेचर अपने आसपास के वातावरण के हिसाब से, आपके खुद के एक कंफर्ट लेवल के हिसाब से आप सेट करके और एसी को हमेशा उसी लेवल पर चलाएं, 24 डिग्री से लेकर 27 डिग्री पर। इस पे एसी कम से कम बिजली लेता है, एक अच्छा प्लेजेंट आपके घर में ठंडक भी रहती है, ना बहुत ठंडा ना बहुत गर्म, और एसी बिजली नहीं खाता और लाइफ भी उसकी बढ़ती है। 24 डिग्री से 27 डिग्री, ये एक मतलब इसे कहा जाए थंब रूल बना लीजिए। इसी डिग्री सेल्सियस के ऊपर आप अगर अपने एसी को हमेशा रखेंगे, अच्छे रिजल्ट्स पाएंगे। ये वारंटी कितनी होनी चाहिए और नॉर्मली कितनी होती है? ज्यादातर एसीज में 5 साल की कंप्रेशर की वारंटी आती है और 1 साल इंडोर यूनिट की वारंटी मिलती है, लेकिन किसी किसी कंपनी में 7 साल कंप्रेशर की और 2 साल इंडोर यूनिट की वारंटी भी मिल जाती है, या 3 साल इंडोर यूनिट की वारंटी भी किसी किसी एसी ब्रांड्स में आपको मिलती है। वो डिपेंड करता है अलग अलग कंपनियों पर कि किसके साथ क्या स्कीम चल रही है, इसलिए ये बात जरूर ध्यान रखें। आई एम श्योर आज मैंने आपके एसी से रिलेटेड लगभग सभी सवालों के जवाब दे दिए होंगे, पर इन केस कोई सवाल का जवाब वापस रह गया हो, किसी सवाल का जवाब मैं नहीं दे पाया हूं, या आपके दिमाग में अभी के अभी कोई एक नया सवाल कुलबुला रहा हो, तो फिकर नॉट, भाई है ना, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए वो सवाल और मैं कोशिश करूंगा कि उस सवाल का जवाब या तो कमेंट बॉक्स में दूं
या एक अलग से वीडियो बनाकर स्पेशल आपके लिए उस सवाल को सॉल्व करने की कोशिश करूं, तो फिर इंतजार किस बात का, नीचे कमेंट करो बॉस। और दूसरी चीज, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और नीचे जितने भी इस वीडियो के दौरान आपको हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स देखने को मिले हैं उनको भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। क्योंकि देखिए, एक तो बात होती है शेयरिंग इज केयरिंग, और दूसरी बात, ये भाई आपका अपना है। इसी सोशल मीडिया की बदौलत हम लोग आपस में बातचीत कर पाएंगे, और अब द टेक तमाशा पर तो हम लोगों की रोजाना बातचीत होती रहेगी। सी